5 एनिमल के बारे में ऐसे फैक्ट जो आपने नहीं सुने होंगे। फैक्ट नंबर 1, सबसे पहले एक ब्लू व्हेल का दिल इतना तेजी से धड़कता है कि इसकी आवाज 3 किलोमीटर दूर से सुनी जा सकती है। फैक्ट नंबर 2, कंगारू की ग्रोथ कभी नहीं रुकती है, यानी कंगारू जब तक बढ़ते हैं तब तक वह मर नहीं जाते। फैक्ट नंबर 3, अगर आप चूहों को गुदगुदी करोगे तो वह भी हंसते हैं, लेकिन उनकी आवाज हम नहीं सुन सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, स्नेल एक ऐसा जानवर है जो कि 3 साल तक भी सो सकता है। फैक्ट नंबर 5, ऊंट एक ऐसा जानवर है जो कि कांटेदार कैक्टस को भी खा सकता है।